वेलकम टू सुमतीज़ किचन। सुमति किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक बढ़िया सी रेसिपी बताने वाली हूँ जो आप झटपट घर पे बना सकते हैं, भिंडी मसाला ग्रेवी। तो चलिए देखते हैं इसके क्या इंग्रेडिएंट्स है और इसे कैसे बनाया जाता है। भिंडी हमने लिया है 1/2 किलो। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। भिंडी को सबसे पहले अच्छी तरीके से धो के सुखा लें। अब हम ग्रेवी की तरफ चलते हैं। ग्रेवी के लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स लेने हैं वो इस प्रकार है: आधा स्पून जीरा, 1 स्पून धनिया, एक छोटा टुकड़ा अदरक, कुछ लहसुन की कलियाँ, 1 प्याज, 1 टमाटर और 2 हरी मिर्च। जैसे कि हमने बताया था, टमाटर को हमने पीस लिया है, यहाँ पे उसका प्योरे बना लिया है। मसाले जो हमने बताए थे, अदरक, लहसुन, धनिया, जीरा, हरी मिर्च, ये सारे इंग्रेडिएंट्स को हमने पीस लिया है और उसका फ़ाइन पेस्ट बना लिया है। पीसते वक्त आप थोड़े पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हम लेंगे लाल मिर्च पाउडर लगभग 1 टीस्पून, गरम मसाला पाउडर 1/2 टीस्पून, हींग चुटकी भर और हल्दी पाउडर 1/2 टीस्पून। सबसे पहले हम भिंडी को चॉप करेंगे। तो भिंडी को हमने यहाँ पे इस आकार में काट लिया है। सारी भिंडी हमने चॉप कर ली है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसमें हम भिंडी ऐड कर देंगे। भिंडी को हमें फ्राई करना है। देखिए, अब हम इसमें भिंडी डाल रहे हैं। भिंडी को फ्राई करने से जो स्टिकीनेस है भिंडी का, चिपचिपाहट है, वो निकल जाएगा और आपकी ग्रेवी जो है वो बहुत ही बढ़िया बनेगी। थोड़ा सा इसे हम फ्राई करेंगे, ज़्यादा चलाना नहीं है इसे हमें। लगभग 1 मिनट हो चुका है। अब हम भिंडी को एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए, इस तरीके से भिंडी को फ्राई करके बनाने से जो ग्रेवी है वो बहुत ही अच्छी बनेगी। और ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि भिंडी का जो चिपचिपाहट है वो निकल जाए, जो कि फ्राई करने से निकल जाएगी। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। आप चाहे तो सेम कढ़ाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें 1/2 टीस्पून जीरा और चुटकी भर हम हींग डालेंगे इसमें। अब इसमें हम जो मसाले का पेस्ट हमने बताया था आपको, वो इसमें डाल लेंगे। इसे हमें भून लेना है अच्छे से। अब हम इसमें सूखे मसाले सारे डाल देंगे, जो कि है लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर और हल्दी पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आपको जितना तीखा पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें डालिए और इसे अच्छे से आप भून लीजिए। लगभग 2 से 3 मिनट के लिए इसे भून लेना है। जब मसाला भून जाए तो इसमें हम टोमेटो प्यूरे ऐड कर लेंगे और इसे भी हम भून लेंगे। मसालों का पकना बहुत इम्पॉर्टेंट है इस ग्रेवी में, तो इसे भूनते रहिए और ध्यान रखें कि ये जले नहीं। अब मसाला भून चुका है तो हम इसमें अब थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। देखिए, हमने पानी इसमें ऐड किया है। आपको जितना थिक चाहिए ग्रेवी, आप उतना पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। ग्रेवी की थिकनेस देखिए इतनी होनी चाहिए। ज़्यादा अगर पानी कर देंगे तो टेस्ट इतना अच्छा नहीं आएगा, तो आप थिकनेस पे थोड़ा ध्यान दें। अब थोड़ा सा इसमें उबाल आने दें। अब जब इसमें उबाल आ जाए, इसमें हम जो फ्राई की हुई भिंडी है वो इसमें ऐड कर देंगे। इसे हम मिला लेंगे अच्छे से। इस तरह की ग्रेवी बहुत लोग कम बनाते हैं क्योंकि भिंडी का जो चिपचिपापन है बहुत लोगों को पसंद नहीं होता। लेकिन सीक्रेट ये है कि आप भिंडी को फ्राई करके बनाएंगे तो इस तरह से आप इसको ग्रेवी के फॉर्म में बना सकते हैं। तो ज़रूर इसे घर पे बनाएं और सर्व करें। तो ये ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने प्याज का और लहसुन का इस्तेमाल किया है। अगर आपको प्याज और लहसुन पसंद नहीं है, आप नहीं खाते, तो आप बिना प्याज और लहसुन के भी इसे बना सकते हैं। तो देखिए, ये तैयार हो चुका है। 1 से 2 मिनट के लिए इसे धीमी आंच पे रख दें।
है ना बहुत ही इजी रेसिपी। तो बनाइए इसे घर पे और अपने फैमिली वालों को इस रेसिपी से खुश करिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। थैंक यू।